System, infertility is caused by production of less or ejection of less semen. Absence and the low count of sperm or abnormal shape and the size of sperm can also be a cause of infertility. According to the data by WHO, 46 million couples and 186 million individuals suffer from infertility. Today we have Dr. Abhinandan with us. Thank you so much, doctor. So when we talk about male fertility, I think बहुत ज़्यादा common नहीं है जब लोग इसके बारे में बात करते हैं। और जब बात करते हैं तो I think either they skip it or they think it's not a big problem because जब भी हम infertility की बात करते हैं, the first thought जो हमारे दिमाग में cross होता है, which is female infertility. Female factor is it? हाँ. More of the time. Yes. Right. But that is our society and our mental makeup is like that only. हाँ. Recently it is changing. Yeah. Moreover, less लोगों को ये नहीं पता है कि male infertility is also a big problem. Right. So as we start, what is male infertility and how do we define it, like in a layman's term? See, when we see the infertility or we call it subfertility, what is that? Usually around 15% of couples are unable to make a baby even after 1 year of intercourse without any protection. Okay. In among these 15% of couples who are subfertile or infertile, उसमें मेल फैक्टर होता है अराउंड 20% to 25%. दीज आर सोल्ली रिस्पॉन्सिबल हैविंग सम एबनॉर्मल सीमेन पैरामीटर्स. और अराउंड 30% to 40% होता है कि दोनों फैक्टर, मेल फैक्टर एज वेल एज फीमेल फैक्टर, बोथ आर कंट्रीब्यूटेड. तो ओवरऑल देखा जाए तो अराउंड 50% ऑफ द मेल फैक्टर, अराउंड 50% पेशेंट्स आर रिस्पॉन्सिबल, मेल पेशेंट आर रिस्पॉन्सिबल फॉर सबफर्टिलिटी ऑल्सो, नॉट ओनली द फीमेल फैक्टर. For that, there are various causes, various reasons. So, one of the important cause is increased age. Once the age increases, semen quality deteriorates. So, that is the cause and most common, and recent lifestyle changes are also one of the major factors that we can discuss. So, when we talk about male infertility, has it been a declining or has it been declined over the years or there are some other factors also? To be very frank, जब मैं घर जाता हूँ, we can see there are, you can also able to see that there are lot of IVF centers and mushrooming of labs for IVF facility and all that. But at the same time, जब मैं weekend में बाहर जाता हूँ, bus में, train में और metro में, देख के तो लग नहीं रहा था कि population decline हो रहा है, और sperm count कम हो रहा है. Yes. But in general, what our evidence-based medicine said that over a period of time there is hardly or little any decrease in sperm count or any parameters. 30-40 साल पहले भी जैसे था male का fertility potential, अभी भी वैसे ही है. But what is happening currently that people are getting more mature, people are getting more responsible, then they want to stand on their own. पहले family शुरू करने के पहले वो मेंटली मैच्योर होना चाहते हैं, वो एक दूसरे को जानना चाहते हैं, फिर वो फिनेंशियली सिक्योर होना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि देन दे गेट मैरिड, फिर उसके बाद भी एक दो साल तीन साल सोचते हैं कि क्या करना है, कैसे करेंगे, आंटी अनलेस घर से कहीं से प्रेशर आता है, देन दे स्टार्टेड देयर ट्राई टू स्टार्ट देयर फैमिली, तो उसमें प्रॉब्लम आता है एक दो साल बिकॉज ऑफ लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन. मेल का चेक नहीं होता है, सीमेन पैरामीटर कैसे है पता नहीं चलता है, तो जब ट्राई करते एक दो साल ऐसे निकल जाते, फिर पता लगता है कि कुछ प्रॉब्लम है, देन दे स्टार्टेड गोइंग टू सम यूनानी और सम अदर अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ मेडिसिन डॉक्टर्स, दे यूज्ड टू फॉलो सम सॉर्ट ऑफ अदर प्रेस्क्रिप्शन और नॉन प्रेस्क्रिप्शन ड्रग्स,
आफ्टर ऑल जब नहीं होता है फिर आता है कोई फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट और सम आईवीएफ लैब दे वर मेकिंग अप एंडिंग अप इन सम आईवीएफ लैब तो उसमें बोलता है कि आप आईवीएफ करा लीजिए वो सक्सेस नहीं होता है फेलियर हो जाता है तो इसमें मोस्ट ऑफ द टाइम व्हाट हैपेंस कि मेल जो फैक्टर है वो मिस्ड हो जाता है वो पहले ऐसे नहीं होता था पहले लोग जल्दी शादी हो जाता था जल्दी बच्चा हो जाता था इतना अवेयरनेस नहीं होता था पता नहीं चलता था मगर अभी अगर अवेयरनेस बढ़ा है तो आपको मालूम चल रहा है क्या क्या प्रॉब्लम है दैट्स व्हाई वी आर गेटिंग लॉट ऑफ मेल पेशेंट्स आल्सो हैविंग डिफिकल्ट एब्नॉर्मलिटी सिमिलर एब्नॉर्मलिटी अदर प्रॉब्लम्स आल्सो सो व्हेन वी टॉक अबाउट मेल इनफर्टिलिटी देयर मस्ट बी लॉट ऑफ अदर फैक्टर्स आल्सो except age there must right. be a lot of factors like a lifestyle and everything right. so what are the factors that can be included which are contributing in a declining of male sperm count lately what we are seeing in the clinics that a lot of couples are coming with the older age group number mm-hmm. one and second is people nowadays trying to be rather than looking to be beautiful than smart So what happens during that people having lot of exercise with some protein powder as mm-hmm. well as some supplements in mm-hmm. the form of some sex steroids we call it testosterone male hormones yeah. people during gym jab exercise karte tab kisne bola hoga koi bhai body banane ke liye yes yeah. yes so they are taking lot of protein powder along with the male sex hormone we call it testosterone mm-hmm. or sometimes they used to take some steroid supplement mm-hmm. anabolic steroids to usme muscle to acha ho jata hai but jo sexual function hai male jo sexual function hai usme rapid decline aa jati hai wo kharab ho jati hai aur baad mein pata nahi chalta hai ki gym mein trainer ne bol diya hoga aur day pe jo yahan pe akhade mein kisi ne bol diya hoga ab to wash out kar lo ji तो वो वॉश आउट भी हार्मोन से होता है अच्छा। तो इंजेक्शन लगाते हैं उसको निकालने के लिए जो दवाई लिया है बाहर से तो बाहर से कोई भी स्टेरॉइड हो या कोई सेक्स हार्मोन हो बाहर से कोई पुश कर दिया तो नेचुरल बॉडी का जो एक सर्कुलेशन में जो स्टेरॉइड होती है उसका बैलेंस गड़बड़ा जाता है तो उसके वजह से क्या होता है तो उसकी वजह से जो लिबिडो है जो डिजायर कहते हैं वो कम हो जाता है उसके वजह से गायनेकोमास्टिया हो जाता है ब्रेस्ट एनलार्जमेंट हो जाता है उसके वजह से टेस्टिकुलर जो वॉल्यूम है वो कम हो जाती है उसके वजह से सेक्सुअल परफॉर्मेंस पे असर आ जाता है इवन स्पर्म काउंट भी खराब हो जाता है तो ये एक इम्पोर्टेंट जो नोशन है जो हम देख रहे हैं रेगुलरली कि पेशेंट आ रहे हैं तो इनका हिस्ट्री है कि कोई स्टेरॉयड का इंजेक्शन लिया है इन्होंने नहीं तो टेस्टोस्टेरोन लिया है कोई सप्लीमेंट लिया है तो इससे एक्चुअली फर्टिलिटी खराब हो जाता है मेल फर्टिलिटी सेकेंड और एक lot of people are having early onset baldness तो उसके वजह से लोगों ने हेयर ट्रांसप्लांट कराने जाते हैं हेयर ट्रांसप्लांट के साथ एडेड एक मेडिसिन चलता है हम लोग उसको कहते हैं फिनास्टेराइड और डूटास्टेराइड कहा जाता है तो उसमें जब लॉन्ग टर्म में लिया जाता है तो उसमें भी ये हार्मोनल इफेक्ट होती है तो उसके वजह से भी लोगों को ये कम हो जाता है जो लिबिडो वगैरह एंड अदर सेक्सुअल साइड इफेक्ट है इसको इनकार हम नहीं कर सकते हायर डोज में ज्यादा होता है बट लो डोज में भी है तो कोई भी बंदा जिनका हेयर ट्रांसप्लांट कराया है तो इनका लॉन्ग टर्म कोई फिनास्टेराइड चल रहा है तो उसमें भी सेक्सुअल साइड इफेक्ट आ सकती है तो उसके बारे में हम वार्न करना चाहते हैं दीज आर द मोस्ट कॉमन अदरवाइज अदर होता है कि किसी का छोटे उम्र में इन्फेक्शन हो गया कोई वायरल इन्फेक्शन हो गया टेस्टिकल में लाइक मम्स किसी को ट्यूबरक्लोसिस हो गया जेनिटल यूरिनरी ट्यूबरक्लोसिस होता है जो बहुत ही कॉमन है हमारे देश में तो उसके वजह से जो टेस्टिस के ऊपर जो एक एरिया होती है वास्ट डिफरेंस कहते हैं हम तो उसमें ब्लॉक हो जाती है उसके वजह से इवन टेस्टिकुलर ट्यूबरक्लोसिस इज आल्सो नॉट अनकॉमन तो ये जब कोई यूरोलॉजिस्ट हो कोई एंड्रोलॉजिस्ट हो एग्जामिन करते हैं देखते हैं तब उनको मालूम चलता है इवन अदर देन दिस देयर आर लॉट ऑफ लाइफस्टाइल इश्यूज नाउअडेज लाइक ओबेसिटी सेडेंटरी लाइफस्टाइल जो लैक ऑफ एक्सरसाइज lack of water intake and as well as late onset of marriage late onset of having intercourse for planning for child these are the most common jo hum dekh rahe hain aaj
So I would like to include is this कि जो लोग बहुत ज़्यादा smoking और alcohol consumption करते हैं क्या male sperm count भी उस वजह से देखना apparently देखा जाए तो जब स्मोकिंग करते हैं स्मोकिंग के साथ रिलेशन तो है डेफिनेटली दोस पीपल हु आर हेवी स्मोकर्स तो उसमें स्पर्म के जो मोटिलिटी है स्पर्म का जो नंबर है कम हो जाते हैं बट अल्कोहल के साथ हम लगता है कि जो अल्कोहल भी खराब ही है बट अल्कोहल के साथ ऐसे कोई एविडेंस नहीं है कि जो अल्कोहल जो रेगुलर बेसिस में लेते हैं तो उसमें सीमेन पैरामीटर कुछ खराब हो जाते हैं बट स्मोकिंग के साथ डेफिनेटली होते हैं तो हम यही एडवाइस करेंगे जो पेशेंट हमारे पास आते हैं कि आप पहले स्मोकिंग बंद कर दीजिए तो उसमें आपको ऑब्वियसली सीमेन पैरामीटर इंप्रूव हो जाते हैं कोई भी जब पेशेंट कोई भी आते हैं कोई कपल जब आते हैं फॉर असेसमेंट तो हम पहले उनको एक सीमेन एनालिसिस एडवाइस करते हैं इफ द सीमेन एनालिसिस इज नॉर्मल तो और फिर हम एडवाइस करते हैं कि नेचुरली ट्राई करी फॉर 6 months टू 1 year एंड जो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन ये हम एडवाइस देते हैं सो व्हेन वी टॉक अबाउट मेल इनफर्टिलिटी सो आर देयर एनी पर्टिकुलर एजेस जैसे कि इज इट पॉसिबल कि सिर्फ 40 के बाद ही हो या फिर जैसे हमने अभी मेंशन किया था इज इट पॉसिबल कि वो नॉर्मली भी बिफोर द एज भी हो जाए लोगों को व्हाट इज द कॉमन एज ग्रुप फॉर द पीपल हु आर सफरिंग फ्रॉम मेल इनफर्टिलिटी एक्चुअली इफ यू लुक इन टू द कॉजेज मोस्ट कॉमन जो आता है जो मेंशनड है वो होता है कि देर आर टू कॉजेज वन इज डिक्रीज स्पर्म काउंट तो उसके लिए सबसे पहले आई लाइक टू मेंशन लिटिल बिट अबाउट द सीमेन एनालिसिस जब भी पेशेंट आते हैं आफ्टर टेकिंग द हिस्ट्री एंड एग्जामिन द पेशेंट वी जस्ट एडवाइज ऑन सीमेन एनालिसिस यूजुअली सीमेन एनालिसिस शुड बी डन इन ए गुड क्वालिटी लैब जिसमें अच्छा NABL accredited हो, जिसमें अच्छा facility हो, और वो within 1 hour analysis हो जाना चाहिए, तो और उसके पहले at least 2 to 3 days abstinence होना चाहिए, कि sexual intercourse ना करे, और कोई masturbation वगैरह ना करे, 2 to 3 days पहले, बाद में semen देना है, in the lab, same lab में within 1 hour analysis हो जाना चाहिए, and उसमें जो report आता है, only one semen analysis report is not good, हम लोग एक spectrum देखना चाहते हैं, जब भी semen एनालिसिस कराते हैं तो सपोज दैट पर्सन हैज हैविंग सम क्रॉनिक इलनेस और रिसेंटली रिकवर्ड फ्रॉम ए वायरल इलनेस लाइक कोविड और मानो कोई स्ट्रेस का है कोई भी अदर रीजन हो तो उसमें वन सीमेन एनालिसिस रिपोर्ट इज नॉट वैलिड उसमें बहुत सारे वेरिएशन आती है इसीलिए समटाइम्स वी एडवाइज अनदर सीमेन एनालिसिस रिपोर्ट आफ्टर अराउंड 2 to 4 weeks अपर तो दोनों में ही रिपोर्ट खराब आती है तो खराब क्या क्या चीज होता है तो सीमेन में हम देखते हैं कि पहले देखते हैं वॉल्यूम कैसे तो यूजुअल वॉल्यूम ठीक रहता है तो हम देखते हैं उसके पीएच कैसे ये पीएच यूजुअली अल्कलाइन होती है नॉर्मली तो पीएच ठीक है तो फिर देखते हैं काउंट्स कैसे तो नॉर्मली 20 मिलियन मोर देन 20 मिलियन पर ml इज नॉर्मल अकॉर्डिंग टू WHO तो नॉर्मल उनका काउंट्स भी है तो हम देखते हैं उनका कैरेक्टर कैसे लाइक मोटिलिटी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर इज द मोटिलिटी वेदर द स्पर्म इज मोटाइल और नॉट तो मोटिलिटी हम देखते हैं उसमें भी 50% से ऊपर नॉर्मली मोटाइल होना चाहिए वो भी नॉर्मल है उसके बाद हम देखते हैं मॉर्फोलॉजी मॉर्फोलॉजी इज लीस्ट इम्पोर्टेंट कैरेक्टर तो उसमें मॉर्फोलॉजी भी देखते हैं नॉर्मली स्पर्म का एक टिपिकल मॉर्फोलॉजी होती है समटाइम्स स्पर्म्स बिकम राउंडेड शेप्ड समटाइम्स इनका जो पीछे टेल होती है वो खराब होती है तो ये सब पैथोलॉजी है तो फर्दर इवोल्यूशन करने का जरूरत होता है कोई भी एबनॉर्मलिटी है तो सीमेन में भी इफ द सीमेन इज नॉर्मल ऑन रिपीटेड ओकेशंस and patient is having no erectile dysfunction patient is having no ejaculatory dysfunction so then hum ye maan ke chalte hain ki male factor is all right to usme hum other than hum koi medicine nahi prescribe karte hum bolte hain ki lifestyle modify kare kyunki usme definitely beneficial effect milta hai long term so self examinations bhi bahut cheeze hoti hai so somebody who's suffering from male infertility what are the symptoms oneself like a one male can see within himself so that you know for a certain time ke baad agar wo symptoms hone dikh rahe hain so they can go for a checkup usually testicular tumor one parameter hai jo hame recently we have found some patients we have seen some patients like jaise abhi recently कुछ दिन पहले एक पेशेंट आए थे मेरे पास तो इज अराउंड 23 ईयर मेल इनका अभी मैरिज हुआ है फॉर 3 years तो हम जब फॉर दे आर ट्राइंग फॉर लास्ट 2 to 3 years बट नॉट हैविंग एनी सक्सेस तो मेरे पास आए थे तो व्हेन आई एग्जामिन हिम आई फाउंड हिम देयर इज अ स्वेलिंग इन द टेस्टिस
तो मैंने इनको पूछा कब से, बोला 6 महीने से. तो 6 महीने से इट इज ग्रेजुअली इंक्रीजिंग. तो जब हम इवेलुएट किया तो इट लुक लाइक टेस्टिकुलर ट्यूमर. तो सपोज दिस इज टेस्टिकुलर ट्यूमर, दिस इज और टेस्टिकुलर कैंसर इज वन एंटिटी जो कम उम्र के लोगों में होता है कम्पेयर टू अदर कैंसर, जिसमें ओल्डर एज ग्रुप में ज्यादा कॉमन होती है. मगर ये जो टेस्टिकुलर कैंसर है ये 20 to 30, 20 to 40 एज ग्रुप में मोर कॉमन है. इसीलिए जो आप बताए जो सेल्फ एग्जामिनेशन है, तो इफ समबडी इज फाइंडिंग के ड्यूरिंग एग्जामिनेशन के उसमें कोई स्वेलिंग है टेस्टिकल, बोथ द साइज आर नॉट नॉर्मल नॉट इक्वल, और देयर इज एन इंक्रीज सडन और ग्रेजुअल इंक्रीज इन द साइज ऑफ द टेस्टिस, कहीं पे यूजुअली जो टेस्टिकुलर ट्यूमर जो होता है वो पेनलेस होते हैं, तो पेन यूजुअली होता नहीं, तो सडन इंक्रीज हो जाता है जो बॉल्स के साइज में जो आपको आप नोटिस कर रहे हो आप एग्जामिन ड्यूरिंग एग्जामिनेशन में मिल रहा है कि देयर इज समथिंग. तो उसमें आपको डॉक्टर को जो लोकल यूरोलॉजिस्ट है और एंड्रोलॉजिस्ट है उनके पास जाना चाहिए, नॉट अदर देन इनफर्टिलिटी इशू. इवन देयर इज एनी डिस्पैरिटी और एनी इंक्रीज इन द साइज इन द बॉल्स तब भी आपको विजिट करना चाहिए. सो व्हेन वी टॉक अबाउट मेल इनफर्टिलिटी, हमारे पास बहुत सारे फैक्टर्स रहते हैं जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया. तो क्या इनहेरिटेंस और हेरिडिटी भी एक फैक्टर हो सकता है फॉर मेल इनफर्टिलिटी? से समबडी इज फादर इज हैविंग, सो कैन अ सन इज आल्सो? यस यस यस, ये तो है. बिकॉज देयर आर टू थिंग्स, जब आपने बताया व्हेन आई टोल्ड यू दैट जब सीमेन पैरामीटर हम देखते हैं जिसमें लो काउंट है, इफ देयर इज सीवियरली लो काउंट सपोज लेस देन 5 मिलियन तो वी कॉल इट सीवियर ऑलिगोस्पर्मिया, और कभी कभी होता है स्पर्म जीरो होता है तो वी कॉल इट एजोस्पर्मिया. तो इसमें मतलब स्पर्म सीमेन तो है बट उसमें स्पर्म नहीं है, मोटाइल स्पर्म नहीं है. तो उसमें हम कभी कभी जो दोस पेशेंट फॉर एजोस्पर्मिक, तो उसमें कभी कभी हम लोग कुछ कंडीशन है जेनेटिक कंडीशन है लाइक वन इज सिस्टिक फाइब्रोसिस, दो इट इज नॉट मोर कॉमन इन इंडिया. कुछ कुछ लोगों को होता है एक सिंड्रोम है कोई कॉल इट क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, ये एक होता है एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, तो उसमें भी इनफर्टिलिटी होता है, मेल इनफर्टिलिटी होता है, तो उसमें एजोस्पर्मिया होती है. तो इसमें कोई पेशेंट का ऑब्स्ट्रक्टिव टाइप ऑफ एजोस्पर्मिया है, जैसे कैसे पता चलता है कि उसमें पेशेंट का हार्मोनल पैरामीटर नॉर्मल होता है लाइक टेस्टोस्टेरोन अदर हार्मोनल पैरामीटर नॉर्मल होता है बट स्पर्म नहीं आ रहा है, सीमेन इज देयर स्पर्म इज नॉट देयर, हार्मोनल पैरामीटर नॉर्मल, टेस्टिकुलर जो वॉल्यूम होती है वो नॉर्मल है, तो हम मान के चलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव एजोस्पर्मिया. तो उसमें आपको बताया जो टेस्टिस के ऊपर एक ट्यूब होती है कॉल इट वास, तो वास डिफरेंस जब हम पैल्पेट करते हैं नॉर्मली डेवलप होती है. तो इन पेशेंट विद सिस्टिक फाइब्रोसिस वो वास डिफरेंस जो ट्यूब होती है वो एबसेंट होती है. तो जब बाइलेटरल एबसेंट होता है तो इसके साथ एक सिस्टिक फाइब्रोसिस जो बीमारी है उसका एसोसिएशन होता है. तो एनी पेशेंट जो हम एग्जामिन कर रहे हैं ड्यूरिंग इनफर्टिलिटी इवोल्यूशन आया हुआ है, गायनोकोलॉजिस्ट ने रेफर किया है, तो सीमेन एनालिसिस कराया, सीमेन एनालिसिस में जीरो है, तो नेक्स्ट स्टेप इज हार्मोन इवोल्यूशन, हार्मोन इवोल्यूशन इज नॉर्मल. तो व्हेन वी एग्जामिन द पेशेंट द टेस्टिस साइज आर नॉर्मल बट द वास आर एबसेंट, इट मीन्स दैट पेशेंट शुड बी इवोल्यूटेड फॉर सिस्टिक फाइब्रोसिस. इवन इनके जो वाइफ है जो पार्टनर है उनको भी इवोल्यूशन होना चाहिए सिस्टिक फाइब्रोसिस, क्योंकि मानो आईवीएफ करके भी इनका सिस्टिक फाइब्रोसिस का जीन है और आईवीएफ हो गया तो फ्यूचर में बच्चे का भी सिस्टिक फाइब्रोसिस हो सकता है. When we talk about the male infertility and people suffering from it, what are the kind of treatments one should take, the common treatments and the treatments which you suggest to your patients for infertility after you know they are infertile? First, we any patient, those who are having intercourse for more than 1 year without any contraceptive and not getting a child, both the partners should be evaluated at the same time, not only the female. कि आप कोई आईवीएफ लैब में चला जाओ जी और आईवीएफ शुरू करो करने का साइकिल, तो दोनों को सेम टाइम में इवोल्यूट होना चाहिए एट द सेम टाइम. जब मेल पेशेंट मेरे पास आ गया कि भाई हमारा प्रॉब्लम हो रहा है आप देखिए, और फीमेल का भी सेम टाइम में इवोल्यूशन होना चाहिए दोनों. तो उसमें मेल फैक्टर में हम बताया कि 2 बार सीमेन एनालिसिस कराते हैं, क्लिनिकल एग्जामिनेशन हिस्ट्री ऑल आर नॉर्मल, तो हम इनको फॉलो करते हैं और इनको नेचुरल जो गायनेकोलॉजिकल और रिप्रोडक्टिव मेडिसिन का जो एडवाइस है वो फॉलो करते हैं. तो सपोज सीमेन पैरामीटर एबनॉर्मल है, देन वी ट्राई टू फाइंड द कॉज ऑफ द प्रॉब्लम. तो जो कुछ कुछ कॉज हमें पता है, एक कंडीशन है वेरिकोसील जो आप बता रहे थे सेल्फ एग्जामिनेशन, टेस्टिकुलर ट्यूमर दिस इज मोर कॉमन. वेरिकोसील में क्या होता है जो टेस्टिस के ऊपर जो वेन्स होते हैं डायलेटेड हो जाते हैं,
डायलेट होने के वजह से उसमें टेम्परेचर डिफरेंस हो जाता है एंड ग्रेजुअली द टेस्टिस बिकम्स एट्रोफिक स्मॉल हो जाती है. तो वेरिकोसिल है, दिस इज अ ट्रीटेबल कंडीशन. तो क्लिनिकली पैल्पेबल वेरिकोसिल है, उसमें पेशेंट का कोई पेन है, पेशेंट का सीमेन पैरामीटर डिरेंज है और पेशेंट ट्राइंग फॉर द बेबी फॉर मोर देन 6 मंथ और 1 ईयर विदाउट अ सक्सेस, तो दैट इज इंडिकेशन फॉर सर्जरी. जो वेरिकोसिल होती है उसका सर्जरी होता है माइक्रो सर्जरी से होता है. तो माइक्रो सर्जिकल वेरिकोसिलेक्टोमी हम करते हैं, तो उसमें रिजल्ट अच्छा होता है. दिस इज ट्रीटेबल. सेकंड होता है कोई इन्फेक्शन है, वी कॉल इट मेल एक्सेसरी ग्लैंड इन्फेक्शन. ये भी एक कॉमन इन्फेक्शन है, इंडिया में बहुत ही कॉमन है. लाइक वन आई टोल्ड यू जेनिटोरी ट्यूबरक्लोसिस, समटाइम्स होता है ड्यू टू सम एटिपिकल बैक्टीरिया, जो टेस्टिस पे इन्फेक्शन हो गया, एपिडिडाइमिस में इन्फेक्शन हो गया और प्रोस्टेट में इन्फेक्शन हो गया, सेमिनल वेसिकल में इन्फेक्शन हो गया, कोई जो एक्सेसरी सेक्सुअल ग्लैंड से उसमें इन्फेक्शन हो गया, तो उसमें भी हम 4 से 6 हफ्ता एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट के लिए बोलते हैं. तो दीज आर ऑल ट्रीटेबल. समटाइम्स कोई जेनेटिक निकल गया, समटाइम्स कोई एबनॉर्मल हार्मोनल जो आपको बताया कि एक्सोजेनस स्टेरॉइड ले लिया किसी ने, टेस्टोस्टेरोन ले लिया, तो दीज आर ऑल ट्रीटेबल. समटाइम्स हमें पता ही नहीं चलता है, अराउंड 30% केस में इफ द सीमेन पैरामीटर्स आर एबनॉर्मल बट वी डोंट नो एनी कॉज, तो उसमें हम बोलते हैं कि दिस इज बिकॉज ऑफ द स्ट्रेस और ऑक्सीडेटिव रिडक्टिव प्रॉब्लम. स्ट्रेस कैन बी द कॉज इन समटाइम्स. तो उसमें हम देखते हैं कि व्हाट आर द मेटाबॉलिक पैरामीटर इन्वॉल्व. सपोज दिस पेशेंट इज ओबेस, हु इज हैविंग एवरीथिंग नॉर्मल बट लो स्पर्म काउंट, तो इनका ओबेसिटी ज्यादा है, तो हम बोलते हैं भाई आप वेट रिडक्शन करो. ए ड्यूरिंग हिस्ट्री वी फाइंड दैट दिस पर्सन इज स्मोकिंग, तो हम बोलते हैं भाई आप स्मोकिंग बंद करो और छोड़ो कैसे भी. तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जिसके साथ एसोसिएशन है दो कंडीशन, वन इज ओबेसिटी, वन इज स्मोकिंग. फिर थर्ड आता है एक्सरसाइज, क्योंकि आजकल लाइफ स्टाइल ऐसे है तो कोई एक्सरसाइज करने का टाइम नहीं मिलता किसी को, तो इसीलिए हम बोलते हैं कि एटलीस्ट 30 मिनट मॉडरेट इंटेंसिटी एक्सरसाइज करना चाहिए. तो उसमें क्या होता है, एटलीस्ट कुछ ना हो, जो फैट है बॉडी का, जो एक्स्ट्रा फैट है वो कम हो जाता है, मसल मास बिल्डअप हो जाता है, टेस्टोस्टेरोन बूस्ट अप होता है, तो नेचुरल बूस्टर ही है, तो आपको एक्सरसाइज करना चाहिए. तो अदर देन दिस लॉट ऑफ वाटर शुड बी टेकन, न्यूट्रल पीएच लिक्विड शुड बी टेकन, एज वेल एज एल्कोहल मॉडरेट अमाउंट में ले सकते हैं, लोअर मॉडरेट अमाउंट. बहुत ज्यादा रेगुलर हैबिचुअल ड्रिंकर है तो उसको बंद करना पड़ेगा, क्योंकि उसमें लिवर डैमेज होगा. तो दिस आर द डाइट आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज समटाइम्स यू जो प्लास्टिक के जो बॉटल होती है, जो जिसके अंदर हम लोग पानी पीते रेगुलरली, इसके अंदर एक कॉम्पाउंड होते हैं, उसको बिसफेनॉल ए और बाइफेनॉल ए कहते हैं. समटाइम्स इफ समबडी इज यूजिंग अ सेम प्लास्टिक बॉटल फॉर वेरी लॉन्ग टाइम, तो दैट कैन हार्म हिज टेस्टिस, बिकॉज उसके अंदर जो कॉम्पाउंड है दीज आर नॉट गुड. बट डिटेल्स हमें अभी भी रिसर्च का जरूरत है. और भी अदर डाइट हेल्दी रखना चाहिए, लो सॉल्ट रखना चाहिए, फैट आपको कम रखना चाहिए, फ्रेश फ्रूट एंड नट्स वगैरह इन डाइट में होना चाहिए, और जो सैचुरेटेड जो फैटी एसिड है तो उसका अमाउंट कम रखना चाहिए. यही बेसिकली.